हे गाइस, मेरा भी नवी नॉब देखे नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे ओप्पो A15 एंड A15s के बारे में। गाइस आज का हमारा टॉपिक है कीबोर्ड साउंड सेटिंग्स, हाउ टू इनेबल एंड डिसेबल कीबोर्ड साउंड। तो गाइस कैसे अपने फोन में देखिए आप कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल कर पाएंगे, तो इस वीडियो में हम सब जानेंगे। तो गाइस वीडियो को आखिरी देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो गाइस बिना टाइम वेस्ट कर यह वीडियो स्टार्ट करते। तो आप अपने फोन में देखिए सिंपली करेगा सेटिंग्स ओपन कर लीजिएगा एंड यहाँ पे आप आएगा देखिए एडिशनल सेटिंग्स ऑप्शन पे। एंड यहाँ पे आपको देखिए फोर्थ ऑप्शन दिया आता है कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड वाला, तो आप क्लिक करिएगा। एंड यहाँ पे आपको देखिए जीबोर्ड पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको देखिए सेकंड ऑप्शन दिया आता है प्रेफरेंसेस वाला, तो आप क्लिक करिएगा। एंड यहाँ पे आपको नीचे में देखिए साउंड ऑन कीपैड ओपन दिया आता है, तो आप इसे ऑन करिएगा। तो गाइस जैसा आप इसे ऑन करेंगे तो आपके फोन में कीबोर्ड साउंड इनेबल हो जाएगा। एंड यहाँ से देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड के वॉल्यूम कंट्रोल कर पाते इसी तरीके से। अगर आपके फ़ोन में आप कीबोर्ड साउंड को डिसेबल करना चाहते तो इस स्टेप पे देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को डिसेबल भी कर पाते। तो इस स्टेप पे देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल कर पाते। तो कैसे होता है आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।